पैसों के आगे तो पूरी दुनिया झुक सकती है। आओ मैं आपको बताती हूँ। अरे देखो देखो 500 की नोट पड़ी है। अरे देखो देखो किसी ने सोने की चेन फेंक के गया है। ऐसी क्या ताकत है जो इनको पैसों के सामने नहीं झुका रही है? वो उसका लॉस कहती चलता सिक्का वो बस हो रही है टॉस। वो उसका लॉस पहले दिखता नहीं था।